हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी। आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। चलिए आज की वर्कशीट शुरू करते हैं बेटा। आज हमारी डेट है 31 जुलाई 2021 और डेट द्वारा दी गई वर्कशीट नंबर 35 हम करेंगे, जो इंग्लिश सब्जेक्ट की है और क्लास 1 के लिए है। यहाँ साथ में आप अपना सेक्शन लिख सकते हैं A, B या C। यहाँ आपको अपना नेम और यहाँ अपनी टीचर का नेम राइट डाउन करना है। लेट्स रिवाइज पार्ट 1। हेलो चिल्ड्रन, लेट अस लिसन टू अ स्टोरी। हेलो बच्चों, चलिए एक स्टोरी सुनते हैं, एक कहानी सुनते हैं। इट वॉज अ क्लाउडी डे। गोविंद took his cow Gauri for grazing on his lush green fields। एक दिन बहुत बादल हुए थे, यानी बादलों वाला दिन था। बादल हुए, आसमान में बादल थे। गोविंद अपनी गाय गौरी को अपने हरे हरे खेतों में चराने के लिए ले गया, यानी घास खाने के लिए ले गया। He was standing under a tree, enjoying the beauty all around। वो क्या कर रहा था? एक पेड़ के नीचे खड़ा था और अपने आसपास जो भी ब्यूटी थी, सुंदरता थी, उसको enjoy कर रहा था। While his cow was grazing the green grass, it started raining। जब उसकी गाय हरी हरी घास खा रही थी तो क्या हो गया? बारिश शुरू हो गई। गोविंद looked up in the sky, opened his umbrella and rushed toward his home with Gauri। He reached his home safely। तो गोविंद ने क्या किया? गोविंद ने आसमान में देखा और अपना अम्ब्रेला खोल लिया और गौरी के साथ अपने घर की तरफ चला गया। वो अपने घर सेफली पहुंच गया। तो लेट अस रिवाइज ऑल द जी साउंड्स। ग, जी सेज ग ग ग। जी ग गोविंद, जी ग गौरी, जी ग ग्रेजिंग, जी ग ग्रीन, जी ग ग्रास। एंड यू अ अम्ब्रेला, यू अ अंडर, यू अ अप। साउंड वर्ड्स फ्रॉम द स्टोरी। तो हमारी जी साउंड की, जी की क्या साउंड होती है? जी से ग ग ग, जी ग ग्रेप्स। और यू साउंड्स, यू सेज अ यू अ अम्ब्रेला। Part 2. Look at the picture given below and find out the letter that make the first sound in their names. Speak loud the sound of the letter। तो नीचे जो पिक्चर्स दी गई हैं, हमें उनके नेम का फर्स्ट साउंड जो है वो देखना है कि फर्स्ट लेटर कौन सी साउंड की आ रही है। जी ग गर्ल, ग ग्रेप्स, ग गिटार, ग गोट। तो ये कौन सी साउंड है हमारी? जी ग, जी ग, जी ग गर्ल, जी ग ग्रेप्स, जी ग गिटार, जी ग गोट। यू अ अप, यू अ अंकल, यू अ अंडर। तो ये है हमारी यू अ। Part 3. Now write and practice the letters given below. Write them again in your notebook too। तो आपको इनकी प्रैक्टिस करनी है अपनी कॉपी में और यहाँ पर भी दिए हुए स्पेस में भी इनको लिखना है। तो कैसे लिखना है देखिए, ये है हमारा कैपिटल यू, बड़ा यू, इस तरह से। ठीक है, आपको ये 3rd लाइन तक ही लिखना है, यहाँ तक बेटा। ठीक है, ये थोड़ा सा इसमें बड़ा लिखा जा रहा है यहाँ तक। ठीक है, और ये है स्मॉल यू, छोटा यू, ये आपको सिर्फ इन 2 लाइनों में ही लिखना है। कैपिटल जी, बड़ा जी, ठीक है, स्मॉल जी, छोटा जी, यू अ जी ग। Part 4. Draw any one picture whose name begins with the sound U and G in your notebook. Also practice writing the letter given below। तो आपको U और G की प्रैक्टिस अपनी कॉपी में करनी है और जो भी वर्ड स्टार्ट हो रहा है उसकी पिक्चर हमें यहाँ ड्रॉ करनी है। जैसे यूज अ अम्ब्रेला, तो हम यहाँ पर अम्ब्रेला बना लेते हैं, यू अ अम्ब्रेला। जी ग ग्रेप्स, आप कोई और भी पिक्चर बना सकते हैं बेटा। अगर आपको लगता है कि ये वाली पिक्चर यू या जी से स्टार्ट होती है और आप बना सकते हैं, तो आप उनकी पिक्चर भी बना सकते हैं।
अभिभावकों के लिए सुझाव है कि बच्चों को अपने आसपास पल रहे पालतू पशुओं के साथ अच्छा व्यवहार करने के लिए प्रेरित करें। उनसे पूछें कि यदि आपके पास कोई पालतू जानवर हो तो उसकी देखभाल कैसे करेंगे। आज का कोविड का मैसेज है कि जब भी हम घर से बाहर जाएं हमें सोशल डिस्टेंस मेंटेन रखना चाहिए, तभी हम कोरोना को हरा सकते हैं। आज की वर्कशीट यहीं पर ख़त्म होती बेटा, फिर मिलते हैं एक नई वर्कशीट के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। धन्यवाद।